हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करें हमारी यूट्यूब चैनल आर के हेल्प इन हिंदी को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट टेक्निकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो दोस्तों, आपको आज की मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। तो दोस्तों, मेरी इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आप मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन को मिस ना कर पाए। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। आगे मिलूंगा नई वीडियो के साथ।